हेलो दोस्तों, मैं शिव शंकर कुमार बोल रहा हूँ। ये मेरे पास सेंचुरी का एक 32 इंची का एलईडी पर निकल गया है। ये मॉडल नंबर आप देख सकते हैं। ये इसमें साउंड का प्रॉब्लम था। मैंने इस टीवी को खोल रखा है। ये इसका साउंड ऐसी है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसका नंबर देख लीजिए, STA 33W है। इसमें साउंड का प्रॉब्लम है या ऐसी ख़राब है। ये लगाने के बाद वोल्टेज ड्रॉप कर देता है 12 वोल्ट। तो मैंने इसका सप्लाई छोड़ा दिया है और मैंने ये साउंड कार्ड लगाया अलग से। ये 12 वोल्ट देके मैंने इससे 12 वोल्ट ले लिया है और इसके हेडफोन से मैंने लेफ्ट राइट ले लिया है। ये देखिए, और मैंने स्पीकर से इसका कनेक्टर बना लिया है, क्योंकि मैंने इसका स्पीकर कनेक्टर यहाँ से निकाल के मैं यहाँ लगा दिया हूँ। और मैंने इसका आवाज़ टेस्टिंग कर लिया है दोस्तों, आवाज़ आ गया है। मैं इसे पूरी तरह टाइट कर देता हूँ और उसके बाद फिर मैं आपको इसका आवाज़ सुनाता हूँ थोड़ा चला के। देखिए, दोस्तों ये मैंने मदरबोर्ड को कस दिया है और टीवी चालू करके देख रही है। वीडियो आ रहा है लेकिन साउंड मैंने कम कर रखा है। अभी साउंड मैं आपको दे रहा हूँ। तुम्हारा भी तो एक सपना है। देखिए, आवाज़ आ रहा है, आप देख सकते, ये सुन सकते हैं, जब तुम खेलोगे तो हम स्टेडियम में है ना। आकर चीयर लीडर्स बनकर तुम्हें चीयर। मैंने साउंड म्यूट कर दिया अब, क्योंकि साउंड मेरा आ गया है बिल्कुल दोस्तों। और मेरी एलईडी बिल्कुल ओके चल रही है। मैं आपको इसका पीछे से भी दिखा रहा हूँ, मैंने बोर्ड जो टाइट किया है। ये देखिए, ये बोर्ड मैंने यहाँ लगा दिया है। ये इसमें एक एलईडी भी जल रहा है और बोर्ड मैंने कस दिया है। आपको फिर से मैं एक बार आवाज़ सुनाता हूँ। यही बात मेरी, तो मेरी तरफ से तो तुम बेफिक्र ही हो जाओ, क्योंकि मैं हमेशा तुम्हारा साथ देता रहूंगा। आखिर मैं तुम्हारा कॉमरेड हूँ। मैंने ये मेरा आवाज़ बिल्कुल ओके हो गया दोस्तों। इसमें साउंड का प्रॉब्लम था, ये आईसी का प्रॉब्लम था, ये साउंड आईसी का। तो मैंने यहाँ एक साउंड का ऑडियो बोर्ड लगा दिया है छोटा सा, और मेरा सेट बिल्कुल ओके है। और मैं मॉडल नंबर भी आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ उसका। ये इसका मॉडल नंबर है, सेंचुरी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों।